आप काम पे जाएंगे कि नहीं? अरे यार, सुबह से काम काम और काम, जीना हराम। आप बोलिए पहले, काम पे जाएंगे कि मैं झाड़ू लेके आऊं? अरे बाप रे, ये तो झाड़ू ला रही है। क्या हो गया मीरू भैया, आप क्यों परेशान हो? मत बोलो पेपू भैया, आपकी भाभी मुझे झाड़ू से मार रही है। अच्छा हुआ, अभी पेपू तुम काम पे नहीं जाओगे ना, तो मैं भी तुम्हें झाड़ू से दबा दबा के मारूंगी। अरे बाबा रे, फ्रूटी भाभी तो पूरी बौखला गई है। हाँ, मैं भी बौखला जाऊंगी और झाड़ू से बहुत पीटूंगी तुम्हें। चलो काम पे जाओ। अरे मीरू भैया, चलो भागो, निकलो काम पे, मैं भी चलता हूँ।